आज मेरे भाई मैं ना आपको नस्ल की पहचान करवाने लगा हूँ मेरे भाई। आज नस्ल की पहचान जो करवाने लगा हूँ, आपका दिल खुश होगा। वीडियो मुकम्मल देखने होगी। आज मैं आपको कैसी नस्ल का आपको पहचान करवाने लगा हूँ मेरे भाई। आज जो चीज़ आपको दिखा रहा हूँ, एक से बढ़कर एक चीज़ दिखाऊँ। बच्चा पहले मेरे भाई आपने देखना होगा। बच्चा मैं आपको कैसा बच्चा माशाल्लाह आपको दिखा रहा हूँ। भेड़ों वाली मंडी पे हूँ आज। भेड़ों वाली मंडी पे जो हूँ ना मेरे भाई, आज बच्चों वाली भेड़ें आपको दिखाने लगा हूँ। और ये किस भेड़ का बच्चा है आप एक सामने मेरे भाई, आप इसका नकोड़ा देख लें मेरे भाई। ऐसे बच्चों वाली भेड़ें चाहिए ना, आप राब्ता करके आप आएँ, इंशाल्लाह आपको बच्चों वाली भेड़ें ऐसे क्वालिटी वाली आपको मिलेंगे। देखते हैं किस मंडी पे मौजूद है मेरे भाई। आपके सामने बच्चा देखें। ये भेड़ जिस दोस्त को चाहिए ना, राब्ता करें, इंशाल्लाह आपको भाइयों को भेड़ें मिल जाएंगी। बाकी भाइयों से मालूमात लेंगे। और इसके नीचे फीमेल है मेल है क्या है, बाकी इसकी डिमांड लेते हैं, इनकी उम्र क्या है मेरे भी आपके सामने। और बात जो होती है ना नस्ल के ऊपर होती है। बाकी भाई से मालूमात लेते हैं। इनके नीचे बच्चे एक है, दो है, क्या है बच्चे माशाल्लाह पूरी मालूमात लेते हैं। चाचू ये इस भेड़ के बच्चे हैं, इस भेड़ के बच्चे हैं। और एक बच्चा, दो है, एक बच्चा है। अच्छा ये कितनी उम्र का है, उम्र क्या है बच्चे की? 15 दिन। 15 दिन का माशाल्लाह बच्चा ये देखे। और नज़र तो ज़्यादा आता है ज़्यादा उम्र का, लेकिन हाई नस्ली, क्योंकि नस्ली बच्चा है माशाल्लाह, इसलिए देखें माशाल्लाह दूध क्योंकि पी रहा है ना। और ये फीमेल है मेल है? फीमेल है मेल है, नर है मादी है? नर है नीचे माशाल्लाह आपके सामने है। और ये भेड़ है कितने सूए में है, कितने सूए में है, कितना बार है? पहला सूआ वो है माशाल्लाह। और इनकी क्या डिमांड कर रहे हैं? लाख रुपया। और लाख रुपए इनकी डिमांड है माशाल्लाह आपके सामने। बच्चा देखे माशाल्लाह। अगर ये जो दोस्त लेना चाहते हैं ना, राब्ता करें। हज़ारों में लेके आप इस बच्चे को लाखों में सेल कर सकते हैं माशाल्लाह। ये वो नस्ल है जो सबसे ज़्यादा हैवी क्वालिटी का नस्ल होता है ना, ये वो नस्ल है माशाल्लाह। फ़ाइनल कितने की होंगी भाईजान? फ़ाइनल आखिरी एंड वाली बात करो जी। 90,000। कितना सुआ भेड़ का? पहला सुआ। देखें माशाल्लाह, भेड़ को भी देख लें और इसके बच्चे को देख लें। सारी बात ब्रीडर के ऊपर होती है मेरे भाई। अगर भेड़ों में आप अच्छा ब्रीडर रखेंगे आपको फ़ायदा होना। देखें माशाल्लाह, भेड़ को भी देखें और इसको भी देखें माशाल्लाह। इसको छोड़ दें यार और देखें मेरे भाई, आपको कंफर्म हो जाए ये बच्चा इसी का है या किसी और का। आपके सामने आपको पता लग गया होगा इसी का बच्चा ये माशाल्लाह ओरिजिनल है, ये फेक नहीं है। बाकी मेरे भाई एक और मैं आपको हैवी भेड़ माशाल्लाह मैं आपको दिखा रहा हूँ। और इस हैवी भेड़ का भी रेट आपको पूछ के आगे आपको बताएंगे। अगर भेड़े रखें ना मेरे भाई, आप ऐसी रखें। और काटू भेड़े रखेंगे, सस्ते वाले रखेंगे, 20,000 25 वाली रखेंगे मेरे भाई, वो आपके मतलब की भेड़े नहीं होते। क्योंकि आप पहली बार काम करते हैं, वो फंडर होती हैं मेरे भाई। आप कहते हैं यार हमें सस्ते मिल जाए, लेकिन आप मेरे भाई साल भी आप उनकी मेहनत खिदमत करना और वो आपके मकसद के लिए नहीं होती मेरे भाई। इसका भी नकोड़ा देख ले मेरे भाई आपके सामने। चलिए रोटी हटा दे, रोटी हटा दो। और इसका नकोड़ा मेरे भाई आप फेस देखें माशाल्लाह। और इनकी चाचू से भी कीमत लेते हैं, इनकी क्या कीमत करते हैं, उम्र क्या बताते हैं। और गब्बा ने खा लिया जो भी सूरत आ रही ना। और दूसरी सेट भी मैं आपको इसकी भेड़ की आपको दिखाता हूँ। ये दूसरी सेट भी मेरे भाई आपने चेक करनी होगी। चाचू क्या डिमांड करें इनके? 80,000। 80,000 इसकी मालिक डिमांड करने लगा मेरे भी आपके सामने। फाइनल कितने की है? 4-5। अच्छा गब्बा ने खा लिया है? 2-2.5 महीने की गब्बा ने। गारंटी नहीं है इसमें? गारंटी है। कितने सूए में? मिली खड़ी है। कितना सूआ है? पहला है, दूसरा, चौथा है, पंजवा है? अच्छा ये पता नहीं है, क्योंकि गाँव के लोग कहते हैं कि हमें पता नहीं है इस चीज़ का। ये कितने सूए हैं माशाल्लाह। बाकी माशाल्लाह और भी मैं आपको बच्चों वाली आपको भेड़ें आपको दिखाता हूँ। ये भी माशाल्लाह आप भेड़ें आप चेक करें। और इनके भी भाइयों से राय लेंगे मेरे भी। लाट के हिसाब से लेंगे भेड़ें तो आपको मुनासिब मिलेगी। अगर आप गब्बान भेड़ें लेंगे आपको सही बारे के मिलेगी। अगर कहेंगे यार हमें बच्चों वाली भेड़ें चाहिए मेरे भाई, यही भेड़ें अगर गब्बान लेंगे आपके पास होकर बच्चे देंगे, आपके फ़ायदा होना है मेरे भाई। क्योंकि कुछ सब्र करेंगे तो आपको फ़ायदा होगा। अगर बच्चों वाले लेंगे तो आप डबल कीमत भर के लेके जाएंगे। बाकी इस भाई से भी कीमत लेते हैं, इनकी क्या डिमांड करते हैं। अगर नस्ल रखें 50 की जगह पे आप 30 भेड़ें रख लें, लेकिन चीज़ें अच्छी रख लें, कल को आपको फ़ायदा होना है मेरे भाई। बाकी आज मंडी पे भाइयों से पूछते हैं कौन सी मंडी पे मौजूद है, इनकी क्या डिमांड कर रहे हैं। भाईजान सबसे पहले ये बताइए मंडी कौन सी है? नाड़ी फार्म। ये कब लगती है? आड़े इतवार वाले दिन लगती है। अच्छा इतवार वाले दिन लगती है। डेरा गाजी खां से शहर से कितना दूर है ये मंडी? 70 किलोमीटर। तो मैंने 1 घंटे का रास्ता है। 1 घंटे का रास्ता। ये शहर में लगती है, गाँव में लगती है? यहाँ पे गाँव है, गाँव में मंडी लगती है। क्या डिमांड करें इन भेड़ों की? फाइनल कितने की है? 28,000 के साथ। गब्बा ने खा लिए हैं? कितना टाइम के?
4 महीने के गब्बन बता रहे हैं, 28,000 की डिमांड कर रहे हैं मेरे भी। आपका जब भी आपका दिल करे आप आएँ, ये सर्दी गर्मी भूख प्यास सब कोई बर्दाश्त करते हैं। सबसे ज़्यादा बेस्ट है आपके लिए यही भेड़े होते हैं मेरे भी, आप यही भेड़ रखें। बाकी ये भी माशाल्लाह आपको बच्चों वाले आपको भेड़ दिखा रहा हूँ, और ये भी मेरा शाला आप ये चीज़ मेरे भी आपने चेक करनी होगी। और इनकी भी कीमत लेंगे, इनकी क्या डिमांड करते हैं। चाचू बच्चे हैं इसके साथ, और फीमेल है मेल हैं। चाचू फीमेल नर माध्यम तले नारन क्या डिमांड है? ये 70,000 फाइनल कितने की है? 60,000 की। 60,000 और दोनों मेल है माशाल्लाह। दिखाएं बच्चा चेहरा दिखाएं, और माशाल्लाह ये देखें। और 60,000 इनकी मालिक डिमांड करना। भेड़ भी साथ आपको मिलेगी, और आपके सामने मेरे भी मज़ीद भी मैं आपको बच्चों वाले भेड़ें भी आपको दिखाता हूँ। ये भी माशाल्लाह बच्चा बैठा हुआ है, और इसकी भी और बात करता है भाई से, और नपवा की कोशिश करेगा, ये दिखाएगा। बाकी ये भी बच्चा है, और ये देखें माशाल्लाह। और कैसे माशाल्लाह यहाँ पे अच्छी अच्छी भेड़ें आई है। अगर मेरे भैया आपने भेड़ रखी, इनको जहाँ भी पूरे पाकिस्तान में इनको रखें आप। सबसे ज़्यादा बेस्ट जो है ना, ये उन दोस्तों के लिए जो पहली बार की गोट फार्मिंग करना चाहते हैं, जो कहते हैं यार हम बकरियाँ रख थक चुके हैं, और मेरे भाई आप भेड़ें रखें, क्योंकि रेट में सस्ती होते हैं। आपके पास होके ये बच्चे देंगे, मेल जो होंगे मुंदर होंगे वो आप कुर्बानी के लिए सीज़न लगाते रहें, जो फीमेल होंगे वो आप फार्मिंग में बढ़ाते जाएं। ऐसा अल्हम्दुलिल्लाह कारोबार में बरकत है। लाजमी नहीं आप 50 लाख से 30 लाख से काम करें, आप हज़ारों से भी ये काम अल्हम्दुलिल्लाह कारोबार कर सकते हैं। बाकी इनके डिमांड लेते हैं, और इनकी क्या डिमांड करता है मेरे भाई। भैया कितनी भेड़ें हैं आपके पास? ये 4 भेड़ें हैं, और 4 भेड़ें माशाल्लाह इस भाई के पास खड़ी हैं, और गब्बन खाली हैं। कितने टाइम की? 3 महीने की गब्बन बता रहे। क्या डिमांड कर रहे हैं? 28,000 फाइनल कितने के? 26,000। 24,000 के हिसाब से मेरे भी आपके सामने भाई बता रहे ये भेड़ें आपको मिलेंगी। ये किसकी हैं? आपके हैं। और ये भी भेड़ें माशाल्लाह उसी बच्चे भाई की है, और ये भी माशाल्लाह एक बच्चा बैठा हुआ है, और इसकी भी बात करेंगे। और बच्चों वाले इसमें कितनी भेड़ें हैं? बच्चों वाले इसमें कितनी हैं? कौन से बच्चों वाली है? दिखा दें यार ज़रा। ये वाली, और ये वाली, और एक बच्चा इसका ये वाला है, ये वाला है, और ये वाला छोटा बच्चा फीमेल है मेल है? फीमेल है माशाल्लाह। और इस भेड़ का बच्चा ये माशाल्लाह आपके सामने है। और इनकी क्या डिमांड कर रहे हैं बच्चों के साथ? नान दिखाता हूँ, हमारा दिखाता हूँ। फाइनल कितने के? ये बच्चों वाली भेड़ें भी आपको, और गब्बन भी भेड़ें आपको ये 35,000 के हिसाब से आपके सामने और भाई बता रहे। और इनका भी आपको हमारा दिखाता हूँ। ये देखें माशाल्लाह, ये हमारे ही ने, और इस भेड़ के माशाल्लाह। और बाकी मैं आपको मज़ीद भी आपको जमर अलहम्दुलिल्लाह कोशिश करता हूँ, आपको दिखाता हूँ। और ये भी माशाल्लाह भेड़ देखे माशाल्लाह, ये भी कैसे अच्छी माशाल्लाह भेड़ खड़ी है, बहुत बड़ी अल्हम्दुलिल्लाह। और इनकी कीमत लेते हैं, इनकी क्या डिमांड करते हैं? भैया क्या डिमांड कर रहे हैं? 35,000 फाइनल कितने के? 32,000 की। कितने सुबह में गब्बन खा लिया है? कितने टाइम के? 3.5 महीने की गब्बन बता रहे हैं। 35,000 इनकी डिमांड करने लगे मेरे भाई आपके सामने हैं। और इस भाई की भी भेड़ दिखा रहे हैं, उनकी क्या डिमांड करते हैं। भैया क्या डिमांड करें इनकी? 40,000 फाइनल कितने की है? फीमेल है मेल है? ये एक बच्चा नर है, नर है, इसके नीचे मेल ही है मेरे भी आपके सामने मेरे भी। आप रब्ता करें इंशाल्लाह, और इंशाल्लाह आपको अच्छा, आपको इंशाल्लाह जानवर भी आपको मिलेगा इंशाल्लाह। जितना होगी मेरे भी मैं अपने भाइयों के साथ तावन भी करूँगा। भेड़ें आपके सामने हैं मेरे भी, और जो भेड़ें यहाँ पे थी ना वो मैंने अपने भाइयों को भेड़ें आपको दिखा दी हैं। आप आए इंशाल्लाह, बाकी अच्छा आपके साथ तावन होगा। बाकी नंबर मेरे भी ऊपर मौजूद है स्क्रीन के ऊपर। आप इन नंबर पे कॉल व्हाट्सअप करके ना आप यहाँ के आप आगे ना विजिट कर देते हैं। बाकी मैं 200 रुपये फ़ी जमा के इनाम लूँगा। मेरे भी हर तरह की मेरी जवाबदारी भी होगी। मुझे तो यहाँ से अल्हम्दुलिल्लाह डेरा गाजी खां की जो मंडी है वो भी बेहतर लगती है नाड़ी फार्म से मंडी, क्योंकि वहाँ पे वार का जानवर मिलता है। बाकी ठीक है मेरे भी, आप हमें देखिए इजाज़त। बाकी नेक्स्ट डोमेन इंशाल्लाह अपने भाइयों को दोस्तों को वीडियो में मिलेंगे।